चेक करें जी, हम लोग फुल इस टाइम ग्लव्स श्लव्स और ये सारा कवर, इवन के जूते भी जो है ना। लेकिन आप जानवर देखें, एक तो ये कि बड़ा साफ़ सुथरा माहौल इनको प्रोवाइड किया गया है। अच्छा, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये एक्चुअली में बियर है जो वो बता रहे हैं। उसको पेट खराब है उसमें। अच्छा, जानवर का पेट ख़राब है तो इसी वजह से उसे जो है ना वो ग्लूकोज दे रहे हैं। ग्लूकोज। देख लें जी। और क्योंकि इन्होंने जानवर के पेट के अंदर ना सेंसर लगाए हुए हैं टेम्परेचर बताने के लिए कि उसका बॉडी टेम्परेचर इस टाइम ना क्या है। A5 रैंक का हिदा गिव है। हिदा गिव है। ये ताकायामा के पास एरिया है, हिदा ताकायामा उसका है। हाँ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम कोबे। आज का व्लॉग ज़रा डिफरेंट सा व्लॉग होगा। बहुत सारे लोगों की जब से मैं जापान आया हूँ डिफरेंट व्लॉग्स के लिए फरमाइशें आ रही थी, और उनमें से एक है वाग्यू मीट के बारे में, जो कंसीडर किया जाता है कि दुनिया का मोस्ट एक्सपेंसिव मीट है। और इसमें भी डिफरेंट क्लासेस हैं, और स्पेशली अगर आप जाते हैं कोबे के लिए तो वो आप कह सकते हैं कि टॉप ऑफ द लाइन होता है। तो मैंने यहाँ पे जावेद भाई से रिक्वेस्ट की कि हम अगर पॉसिबिलिटी को निकल सकती है किसी फार्म को विज़िट कर सकें, देख सकें यहाँ पे किस तरह के फार्म्स होते हैं, और उसके साथ साथ किस वजह से ये इतना एक्सपेंसिव मीट होता है। कोई ना कोई तो रीज़न होगी उसके पीछे। तो जावेद भाई ने यहाँ पे एक फार्म वाले से परमिशन ली है। यहाँ पे बकौल इनके कि जो तीसरा बड़ा फार्म है कोबे एरिया में, ये उनमें से एक है और काफ़ी फेमस फार्म है। तो लेट्स सी हमारा किस तरह का एक्सपीरियंस रहता है, और मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ ये सारी चीज़ें। चेक करें जी, हम लोग फुल इस टाइम ग्लव्स श्लव्स और ये सारा कवर, इवन के जूते भी जो है ना, उन्होंने कहा इसको करके हैं। और उनकी बात भी ठीक है, जितने महंगे उनके जानवर हैं। अभी थोड़ी सी मैंने इन्फॉर्मेशन उनसे ली है, तो बाकी हम कोशिश करते हैं कि आज आपको ना इनका फार्म दिखाते हैं। सो वी हैव मिस्टर इयोरी है, थैंक यू वेरी मच। और मिस्टर इयोरी के साथ हमारे साथ जावेद भाई भी हैं। वाग्यू कहते हैं एक्चुअली जापानीज़ काऊ को। और आपने वाग्यू मीट का नाम तो सुना है, जगह जगह पे जहाँ पे भी आप जाएंगे आपको बताया जाएगा कि वाग्यू बीफ है हमारे पास। लेकिन जो वाग्यू में 3 इम्पॉर्टेंट किस्में हैं, उनमें से एक आती है कोबे, जो सबसे आप कह सकते हैं कि फ़ेमस है। उसके बाद आता है मात्सुसाका और ओमे, ये 3 हैं। अब जब आपको वाग्यू का नाम लिया जाता है ना, तो वो जापानीज़ काऊ है। आगे उसमें कौन सा बीफ है, किस तरह का वो है, नस्ल है, वो ज़रा डिफरेंट है। तो कोबे के अंदर जो इनकी मशहूर काऊ है उसे कहते हैं ताजिमा ब्रीड। तो अभी हम लोग इनसे इस ब्रीड की इंफॉर्मेशन लेते हैं। लेकिन आप जानवर देखें, एक तो ये कि बड़ा साफ़ सुथरा माहौल इनको प्रोवाइड किया गया है, और दूसरा इनके सींग भी ना थोड़े थोड़े काटे गए हैं ताकि ये अपने आप को ना या साथ वाले जानवरों को नुकसान ना पहुंचा सकें। तो ये इसलिए काट दिए गए हैं। अभी मैंने इतनी तो इन्फॉर्मेशन इनसे ली है। बाकी मैं उनसे जो है वो पूछता हूँ ज़रा। इनसे पूछिएगा कि इनके ये जो जानवर हैं, ये मुझे बता रहे थे कि 9 महीने का होता है तो ये लेते हैं, और फिर आगे जब ऑक्शन के लिए बेचते हैं तो कितने महीने का मोस्टली होता है। जैसे ये इनके आई थिंक जानवर यहाँ पे जो खड़े हुए हैं, इनको ये ऑक्शन के लिए भेज रहे हैं, तो इनकी क्या एज है भला? これを買うときに何ヶ月目の何匹を買うとか、それから売るときは何ヶ月目ですか？9ヶ月例でだいたい多い時で14頭ぐらいは買いますね。はい。で売る時は、22ヶ月間ぐらい肥育してだいたい30ヶ月例ぐらいで販売します。ये फरमा रहे हैं कि हम इसको ऑक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा 14 दाने लेके 9 महीने के जो होते हैं 14 दाने लेते हैं हम, और उसको हम पाल पोस के बड़ा करके 28 से 30 महीने के दरमियान इनको बेचते हैं ऑक्शन में।
अच्छा, इस फार्म के अंदर ना इनके पास तकरीबन कोई 2000 के करीब जानवर हैं और सारे कोबे के नहीं हैं, मतलब इसमें से कुछ होंगे जो उस रैंक में नहीं जाते। जो रैंक डिसाइड होते हैं ना, वो तो मैं आपको बाद में बताता हूँ किस तरह, जब ये हम ऑक्शन वाले भी इनके जानवर देखेंगे। लेकिन इनको ना देखते साथ ही पता चल जाता है कि ये जो है ये कोबे बीफ में काउंट होगा या नहीं होगा। तो बाकी जो है वो जिस तरह ये एरिया हिमेजी का एरिया है, तो ये हिमेजी वाइग्यू में काउंट होते हैं। यहाँ पे आप देखें कि इन्होंने यहाँ पे डिफरेंट सेक्शंस बनाए हुए हैं। तो मुझे बता रहे हैं कि जब ये जानवर ख़रीदते हैं ना, तो उस टाइम से ही एक तो वो सेम उनको जगह पे रखते हैं जब उन्होंने ख़रीदा है, और उसके साथ साथ आप देखें कि इन्होंने ना ये एक बार कोड वगैरह भी ना इनको लगाया होता है। उस बार कोड से जितनी इन्फॉर्मेशन होती है उस जानवर की, वो सारी इनके पास ना कंप्यूटराइज, मतलब जो भी आप पीछे सिस्टम फीड किया होता है कि अच्छा इसको किस टाइम हमने क्या फीड किया है, वो सारी इन्फॉर्मेशन, और ये कौन से फैमिली का है, कब इसको ख़रीदा है, इस तरह हर चीज़ आप उसी टाइम ना देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि बड़े बड़े इन्होंने ना पंखे लगा के टेम्परेचर मेंटेन किया हुआ इस जगह का। तो बता रहे हैं कि गर्मियों में तकरीबन 25 के आसपास हम टेम्परेचर रखते हैं, और सर्दियों में क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सर्दी होती है, इनकी कोशिश होती है कि -5 से ज़्यादा नीचे यहाँ पे टेम्परेचर ना जाए। तो ये देखिए ना कि इधर एक जानवर है, तो इन्होंने हो सकता है कि वो एक दिन ख़रीदा हो और वो उसका जो है ना वो सेक्शन एक ही है, अकेला है। इधर जो है वो 2 हैं, आगे किसी जगह पे 4 हैं। तो डिपेंड करता है कब उन्होंने कितने जानवर ख़रीदे। तो पूरी उनकी एज के साथ जो है ना वो पूरा रिकॉर्ड उसको मेंटेन रखा जाता है। यहाँ पे ये जो आपको 3 जानवर इस सेक्शन में नज़र आ रहे हैं ना, ये बता रहे हैं कि हमने बेच दिए हैं, कल इनकी ऑक्शन हुई है, आज या कल इनको जो है ना वो ले जाएंगे यहाँ से। और 1.2 मिलियन येन का एक जानवर इनका ये ऑक्शन में बिका है। तो 1.2 अगर आप देखें पाकिस्तानी पैसों में कन्वर्ट कर लें तो ऑलमोस्ट 24 लाख का इनका ये एक जानवर है। तो बस आप देख लें, काफ़ी बड़ा फार्म है। यहाँ पे उन्होंने मल्टीपल सेक्शन बनाए हुए हैं। ये अभी हम दूसरे सेक्शन के अंदर आए हैं। ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि ओपन एरिया है, वहाँ पे उधर उन्होंने ना साइडों से कवर किया हुआ है। इधर ज़रा उन्होंने ऐसे ही रखा हुआ है। उधर जानवर एक्टिव थे, इधर जो है वो आप देखें तो आराम से रेस्ट फरमा रहे हैं। ここからノックスいっぱい足してでガンガンしていくっていうのです。यहाँ पे अभी हम लोग आगे हैं जी देखने के लिए कि जो इनको फीड देते हैं वो किस तरह का है। और आप एक तो चेक करें कि बड़े बड़े प्लांट्स लगे हुए हैं हर तरफ ना फीड के लिए भी। अच्छा, क्योंकि ये लोग जानवर जब 9 महीने का होता है तो तब उसको लेते हैं, और 22वें महीने से ऑनवर्ड ना उसको ऑक्शन में बेचना शुरू कर देते हैं। तो इस दौरान इन्होंने 5 स्टेजेस बनाई हुई हैं, जिसमें हर स्टेज में जब जानवर पहुंचता है एज के हिसाब से, तो फिर उसको डिफरेंट चारा दिया जाता है। और उसमें से अगर आप देखें तो ये सामने ना इन्होंने कुछ चारा रखा हुआ है, फीड ये कुछ इस तरह की लग रही है। ये देखें, ये जो जानवर खाते हैं। और यहाँ पे ये जो आप चार्ट देख रहे हैं ना, इसके ऊपर ये लिखा हुआ है कि कौन कौन सा फीड जो है वो उसके अंदर, मतलब कौन कौन सी चीज़ें इस फीड के अंदर शामिल हैं। तो ये 15वें महीने से ये वाली फीड उसकी शुरू करते हैं, जिसके अंदर आप देखें तो जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मैंने जो ट्रांसलेशन की है, इसमें मकई, दालें, मिनरल्स, उसके अलावा बियर है, विस्की है, और भी इसी तरह की जो है ना वो चीज़ें वो मिला के ना उनको खिला रहे होते हैं यहाँ पे। तो ये 15वें महीने से स्टार्ट करते हैं, उससे पहले जो है वो हो सकता है वो डिफरेंट फीड उसको देते हों। अच्छा, ये ना सोचिएगा कि ये लोग ना बियर या विस्की जो है ना वो वैसे ही जानवरों को पिला देते होंगे। तो मैंने अभी इनसे रिक्वेस्ट की, क्योंकि ये चारा जो है वो ख़ुद
सारा जो है वो उसकी परसेंटेज कितनी क्या होनी चाहिए वो मिक्स करते हैं। तो अगर हमें यहाँ पे नज़र आ जाती है ना फीड, तो मैं आपको वो भी थोड़ी सी दिखा देता हूँ कि किस किस तरह देखने में भी लगती है, क्योंकि वो वाला जो है ना वो एंड प्रोडक्ट है जब उन्होंने सारी उसके अंदर चीज़ें जो है वो शामिल कर ली होती हैं। अच्छा, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये एक्चुअली में बियर है जो वो बता रहे हैं। हाँ, स्मेल तो आ रही है वो जो फर्मेंटेशन वाले प्रोसेस की, लेकिन ये प्रॉपर जो है वो फीड है। ये देखें जी, इस तरह लगती है ये। और ये जो आप देख रहे हैं, ये सामने बता रहे हैं कि ये मकई है जी। हल्की हल्की सी मकई की ना खुशबू आ रही है इसके अंदर से। और यहाँ पे मुझे मकई नज़र आ रही है इसके अंदर, और बता रहे हैं कि इसमें ना गंदम और मकई को मिक्स करके ना ये बनाया गया है। तो इस तरह ना यहाँ पे डिफरेंट फीड्स वगैरह पड़ी हैं जो ये जानवरों को खिलाते हैं। और यहाँ पे इस हॉल के अंदर ना इन्होंने, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि 5 स्टेजेस में ये डिवाइड करते हैं कि जानवर को अभी कौन सा चारा देना है, ये वाले बता रहे हैं कि ये स्टेज 1 है। और स्टेज 1 आप देखें तो मुझे तो देखने में यही लग रहा है कि इसके अंदर जो है वो तूड़ी है, और उसके अलावा 3-4 वैसे चीज़ें इसके अंदर भी मिक्स हुई हुई हैं। ये मकई है, ये पता नहीं क्या है, ये हो सकता है कि इन्होंने बाहर से वो जो प्रोसेस्ड है कोई चीज़ ना, आई एम नॉट श्योर कि ये क्या चीज़ है। ये इस तरह ना ये इसके अंदर मिक्स किए हैं। ये इसकी जानवर की इनकी स्टेज 1 है। तो ये लोग एक्चुअली में ये जितनी भी यहाँ पे फीड पड़ी हुई है ना, उनको खुद ही मिक्स करके, इनके पास पीछे जो है वो बड़ा सारा मिक्सर पड़ा है, बनाते हैं। जानवरों को बाहर जो है वो खुले में जाके घास वगैरह या बाकी जो है वो इजाज़त नहीं होती, क्योंकि उसकी ना इन्होंने टाइमिंग रखी होती है किस टाइम कौन से जानवरों को कितनी फ़ीड देनी है। तो बता रहे हैं कि सुबह 7 बजे और फिर दूसरी 3 बजे उनको फ़ीड देती हैं, उसके अलावा उनको फ़ीड नहीं मिलती। ये इनके पास डिफरेंट जगहों से आती है, इनके पास अपना कोई सेटअप वगैरह नहीं है। और मोस्टली जितने भी फार्म्स हैं, फ़ीड का उनका जो है वो बाहर से ही वो सोर्स करते हैं। तो कुछ फ़ीड इनके पास जापान से डिफरेंट जगहों से आती है, बाकी जो है कुछ चीज़ें वो हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया से आई हैं, यूएस से आई हैं, चाइना से सोर्स करते हैं। तो इनके पास इस टाइम फार्म के ऊपर तकरीबन कोई 2000 जानवर हैं, और फ़ीड का ख़र्चा इनका महीने का 10 मिलियन येन से ज़्यादा का है। लेकिन अगर आप देखें कितने महंगे जानवर बेच रहे हैं, तो उस हिसाब से तो ठीक ही है। बाकी चीज़ें देखते हैं यहाँ पे। ये जो आपको ब्लैक नज़र आ रहा है ना, ये एक्चुअली विनीगर है। हाँ, इसमें से जो है वो स्मेल भी उस तरह की आ रही है। लेकिन इस तरह के छोटे-छोटे से इन्होंने पीसेस बनाए होते हैं जिसको बाद में मिक्स कर लेते हैं। और ये है जी, जिस तरह राइस केक्स है ना, वो आपको लग ही ऐसे रहा होता है, लेकिन ऑफ कोर्स इसके अंदर उन्होंने वाइन डाली हुई है। अब जापानियों को अपनी वाइन पसंद है, तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ के जानवरों को भी तो वाइन पसंद ही होगी ना। इसीलिए उनको जो है ना ये खिला रहे होते हैं। तो शायद वो जो मीट की क्वालिटी है वो इम्प्रूव करती है, बेहतर बनाती है वाइन। यहाँ पे इनका ये है कि डिफरेंट सेक्शन है, तो मैंने कहा कि चलें यहाँ पे भी जाके देखते हैं कि इधर क्या है। तो बता रहे हैं कि इधर छोटे जो है वो बछड़े जो होते हैं, वाह, छोटे छोटे बच्चे हमें नज़र आ रहे हैं। और देखें इनको जो है वो जवान करने के, इनके ऊपर जो है ना वो उन्होंने इवन के जो आई थिंक ये बीमार हैं, उसको थोड़ा सा उसको पेट ख़राब है, उसको अच्छा, जानवर का पेट ख़राब है तो इसी वजह से उसे जो है ना वो ग्लूकोज दे रहे हैं। देख लें जी, उसकी बेचारे की हालत से भी लग रहा है कि उसका जो है वो अच्छी नहीं है हालत। और इसके ऊपर अगर आप देखिए तो इन्होंने ये हीटर वगैरह भी लगाए हुए हैं यहाँ पे, और इनके लिए उन्होंने एक एक सेक्शन बनाया हुआ है। तो ये जो ताजिमा ब्रीड इनके पास है, उसका बता रहे हैं कि जब बच्चे पैदा होते हैं तो ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, इसलिए इनको उनका ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। उनका पेट ख़राब होना या इस तरह जो बाकी छोटी मोटी बीमारियां होती हैं। अब मैंने नहीं सुना था कि जानवरों में भी एक्चुअली में इनके पेट ख़राब होते हैं इस तरह, और फिर उनका ख्याल रखा जाता है। हमारे यहाँ तो मुझे नहीं लगता कि इस तरह छोटी छोटी चीज़ों का डिटेल में ख्याल रखा जाता है, लेकिन यहाँ पे ज़रूर है। तो इधर उनके पास जो है ना उन्होंने बाल्टियों में, एक में पानी रखा हुआ है और दूसरे के अंदर आप देखें तो थोड़ा सा उन्होंने चारा रखा हुआ है इसके अंदर। तो ये वही चारा है जो हम देख के आए थे, और उसके अंदर कोई तरीका है, उसे मैंने डरा दिया बेचारे को।
और यहाँ पे उन्होंने इसका पूरा रिकॉर्ड जो है वो लिख दिया है कि कौन सी डेट को ये पैदा हुआ है, 22 जनवरी। और ये जापानीज़ में इस साल को जो है ना वो R7 उन्होंने लिखा हुआ है। तो ये जानवर बड़ा खूबसूरत लग रहा है, छोटा सा। कुछ जो इनके यहाँ पे पैदा होते हैं उनको तो ये रखते हैं, लेकिन बाकी जो है वो 9 महीने के जब ऑक्शन पे जाते हैं, किसी दूसरे फार्म वाले बेचने के लिए उनको लेके जाते हैं, तो ये लोग वहाँ से ख़रीद के लेके आते हैं। तो मोस्टली इनके ना बाहर से ही आते हैं। पिछले सेक्शन में मैंने आपको दिखाया कि वहाँ पे सिर्फ बछड़े ही थे। ये यहाँ पे अगर आप देखें तो जो गाय है वो भी 7 है। तो यहाँ पे जो बच्चे हैं वो गाय का दूध जो उनकी माँ है उसका पीते हैं, इसलिए उनको ना इधर ही रखा हुआ है। और ये लोग ना तो दूध बेचते हैं, तो जितना भी गाय का दूध होता है वो उसके बछड़े के लिए ही होता है। उधर जो है ना वो जो दूध नहीं पीते उनको उस सेक्शन में अलहदा से रखा गया है और उनके लिए ना पाउडर मिल्क यूज़ करते हैं। तो ये भी मेरे लिए ना नई इन्फॉर्मेशन थी। उसके साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मुझे पता चली है कि ये लोग एक्चुअली फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ नेचुरली तौर पे जो गायें वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं, लेकिन कुछ के लिए ये मेल और फीमेल के स्पर्म भी यूज़ करते हैं किसी एक गाय के अंदर, उसको ब्रीड करके, और उससे जो भी बच्चा निकलता है तो इनको ये पता होता है कि ये अब किस नस्ल का है, क्योंकि स्पर्म्स भी ये उसी के यूज़ कर रहे होते हैं। और यहाँ पे ये हमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा है, ये इनकी ऐप है। और क्योंकि इन्होंने जानवर के पेट के अंदर ना सेंसर लगाए हुए हैं टेम्परेचर बताने के लिए कि उसका बॉडी टेम्परेचर इस टाइम ना क्या है। तो यहाँ पे आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये सामने इसने जानवर का जो है यहाँ पे आप देखिए, फॉर एग्जांपल ये बार कोड जो उसके कानों के साथ लगा हुआ है उसको उसने स्कैन किया है, और उसके बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन उसके साथ जितनी भी उनको चाहिए होगी, जो भी आगे बेचने के लिए रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो सारी जो है ना उन्होंने साथ साथ लिखी होती हैं। और ये सेंसर लगाने की मेन रीज़न भी यही है कि इनको पता चल जाए, ये मॉनिटर करते रहते हैं टेम्परेचर के थ्रू कि जानवर ने कितना चारा खाया है, वो सही खा भी रहा है या नहीं खा रहा, पानी कितना पिया है, अगर उसकी कोई सेहत में कोई मसला इनको नज़र आता है, क्योंकि टेम्परेचर से इनको आइडिया हो जाता है। और जैसे पहले आपने देखा कि कुछ जो बछड़े थे उनका पेट ख़राब का इशू चल रहा था, तो वो कैसे पता चलेगा? वो इसी तरह इन सेंसर के थ्रू इनको पता चलता है, उसके बाद उसका भी जो भी इलाज करना हो वो कर लेते हैं। तो ये सेंसर वाइजन बड़े काम की चीज़ है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे आज सीखने को मिली। हमारी तरफ तो सब कुछ जो है आप देख सकते हैं कि बिल्कुल देसी तरीके से चल रहा होता है, लेकिन यहाँ पे हर चीज़ साइंटिफिक तरीके से चल रही है। और यहाँ पे जी इन्होंने गोबर को क्रश करने का प्लांट लगाया हुआ है। इधर आप देखें तो ये गोबर आ रहा है, यहाँ पे मशीन लगी हुई है और उससे धुआं निकल रहा है, क्योंकि इसका टेम्परेचर जो है वो काफ़ी हाई किया जाता है, और फिर इसको बिल्कुल ये क्रश करके पाउडर फॉर्म ना ऑलमोस्ट बन जाती है। ये देखें, ये फाइनल फॉर्म होती है जिसमें आगे ये सुपरमार्केट्स वगैरह के पास जो है ये फीड जाता है जानवरों का, जो गोबर से बनती है। आरिगातो गोजाइमास। これはいい牛ですね。अच्छा, अभी तक आप लोगों को हमने दिखाया कि यहाँ पे जो इनकी परवरिश वगैरह होती है, लेकिन जो सबसे अगला इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होता है वो होता है कि इसमें से कोबे बीफ निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो ये तकरीबन बता रहे हैं कि अगर इनके पास 1000 गायें हैं तो उसमें से कितनी निकलती कोबे? कोबे जो है वो तकरीबन अगर 1000 है उसमें से 200 के करीब निकलती है। अच्छा, तो 1000 में से सिर्फ 200 की रेशो है, बाकी जो वो इतनी एक्सपेंसिव नहीं बिकेंगी। तो ये इन्होंने ना डिफरेंट कैटेगरीज के लगाए हुए हैं। देखिए इस तरह का जो है वो इसके अंदर ना मीट जब डिसाइड होता है कि ये अब कोबे का कौन सा ग्रेड होता है, क्योंकि A1 से लेके A5 तक होता है, और A5 इज़ द हाईएस्ट क्वालिटी। तो ये देखें आप, मीट के अंदर एक्चुअली में जो ये चर्बी की है ना लेयर्स, वो किस तरह से हैं ये डिसाइड करती हैं, और इस बेस पे ना उनकी ग्रेडिंग्स वगैरह होती हैं। तो उन्होंने नीचे काफ़ी चीज़ें लिखी हुई हैं, ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। तो ये अगर मार्केट से आप देखेंगे ना, तो हो सकता है अगर आप किसी अच्छी जगह पे जाएंगे, वहाँ पे आप कोबे बीफ वाकई ओरिजिनल वाला खाएंगे, तो वो आपको 100 ग्राम तकरीबन कोई 20,000 येन बता रहे हैं ना। और जो इधर उधर रेस्टोरेंट्स में आपको 2-4 हज़ार 5,000 10,000 तक येन का होगा, वो मोस्ट लाइकली
इस तरह की हाईएस्ट ग्रेड क्वालिटी नहीं होगा। वाग्यू तो वो होगा क्योंकि वाग्यू जापानीज़ काऊ ही है, तो इसमें से जो ज़रा लोएस्ट क्वालिटी के होंगे वो आपको इधर-उधर मिल रहे होंगे। तो ये डिफरेंट इन्होंने इस तरह जो है वो बनाए हुए हैं इसके। और इनका ये जो एक जानवर है वो तकरीबन 1.2 मिलियन से लेके 2 मिलियन, 2.5 मिलियन इस रेंज में जाके बिकते हैं। जो उसका वेट होता है वो तकरीबन कोई 750 ग्राम के आसपास, मतलब किलोग्राम के आसपास होगा। कुछ का थोड़ा ज़्यादा होगा, कुछ का कम होगा। लेकिन जब उसका मीट का डिसाइड करते हैं तो वो फिर पूरा का पूरा जो जानवर का मीट होगा ना उसको कहेंगे कि ये कोबे बीफ ही है। वो A1 क्वालिटी का हो या A5 का हो, वो फिर उसकी डिफरेंट रैंकिंग्स होंगी। तो थैंक यू सो मच, रियली अप्रिशिएट いや、とんでも you ないで taking す。 the time to show me around. Thank you so much. こちらこそありがとうございました。 बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना अला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से हमारा आज का दिन गुज़रे और बहुत अच्छा गुज़रे जी। अभी हमारी 1 घंटे की राइड है, 1 घंटा 10 मिनट लगेंगे इंशाल्लाह ओसाका पहुंचते हुए। 75 किलोमीटर है और हम हाईवे ही लेंगे। हवा आज भी बड़ी तेज़ है, लेकिन क्योंकि हमारी बहुत लंबी राइड नहीं है तो हम आराम से पहुंच जाएंगे। तो ये है जी एक छोटा सा गांव, अभी मुझे इसका नाम नहीं आ रहा। ये हिमेजी के करीब है। तो यहाँ पे जवेद भाई और उनकी सारी फैमिली इधर रहती है। उनके वालिद साहब, 1-2 भाई इधर हैं, बाकी जो है वो कुछ पाकिस्तान में है, कुछ दुबई में है। क्योंकि यहाँ पे जो भी गाड़ियों का बिज़नेस करते हैं ना, यहाँ पे ख़रीदते हैं और फिर बाकी मुल्कों को एक्सपोर्ट करते हैं। तो इंटरेस्टिंग रहा, कोबे बीफ के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई। और देखते हैं यहाँ पे, क्योंकि इरादा मेरा बन रहा था कि अगर किसी जगह से कोबे बीफ मिलता है ना हलाल, तो वो अभी तक कोई रेस्टोरेंट नज़र नहीं आया। लेकिन लेट्स सी, वाग्यू के तो नज़र आ जाएंगे, लेकिन कोबे बीफ का मुश्किल है। सो फाइनली जी हमारे सामने ओसाका सिटी सेंटर आ गया है। यहाँ की हाई राइजिंग बिल्डिंग्स और शहर की हसल बसल देखें। बिल्डिंग के अंदर से टनल बना दी है अगलों ने। जगह का इस्तेमाल करना ये लोग जानते हैं। ओसाका जापान का दूसरा बड़ा सिटी है। पॉपुलेशन आई थिंक यहाँ की 3.8 3.9 मिलियन कुछ इसके आसपास है। टोक्यो वाला एरिया आप देखें तो वो 36-37 मिलियन के आसपास है। मतलब वो पूरा जो सराउंडिंग का एरियाज़ वगैरह मिला के, उस हिसाब से तो ये उतना बड़ा शहर नहीं है, लेकिन जापान का दूसरा बड़ा सिटी है। शुक्र है कि आज हमारी को बहुत ज़्यादा ख्वारी नहीं हुई, नहीं तो मुझे लग रहा था कि हम कहीं ट्रैफिक में ना फंसे। लेकिन आज
वीकेंड है, शायद इस वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश नहीं है। और एक हमने हाईवे भी ले ली, उसकी वजह से भी हमारा काफ़ी डिस्टेंस जो है वो इजीली कवर हो गया। एड्रेस तो यही है। अभी मैं आया हूँ जी यहाँ पे खाना खाने के लिए, और मेरे साथ हैं अली भाई। अली भाई का मुझे कोई मेरे ख्याल में कोई 2-3 हफ्ते जब से मैं जापान में आया हूँ आपका मैसेज आया था, तो मैंने कहा कि चलो ओसाका में आए हैं तो आपसे मिलते भी हैं। थैंक यू सर। और मैंने इन्हें आज बताया कि मैं गया था कोबे बीफ फैक्ट्री विज़िट करें, तो कहते हैं कि आएँ आज आपको यहाँ पे A5 रैंक का हिदाग्यू है, ये ताकायामा के पास एरिया है उसका है। हाँ, और एक तो मैं आपको जो है ना वो दिखाता हूँ। ये देखें, सुबह तो हमने सिर्फ आपको तस्वीरें दिखाई थी ना, इस मीट को देखें कि इसके ऊपर किस तरह से जो फैट की डिस्ट्रीब्यूशन है ये बनाती है। एक्चुअली इसकी ग्रेड 1 होगा, 2 होगा, या इवन के कोई किसी ग्रेड का भी नहीं होगा मीट। तो लेट्स सी विद इन फ्यू मिनट्स आई थिंक इस पर कितना टाइम लगा आपको बनाने में? मेरे ख्याल 3-4 मिनट में ना ऑलमोस्ट जो है ना वो हमारा यहाँ पे रेडी हो गया है। और अली भाई के अपार्टमेंट में स्टे कर रहा हूँ, बिल्कुल सिटी सेंटर के अंदर है। तो अभी देखते हैं कि A5 ग्रेड का जो मीट है वो उसका टेस्ट क्या है। और सर ये मीट जो है ना हम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करने वाले हैं। यहाँ पे हमने इसका लाइसेंस अप्लाई किया था, मिल गया हमको। अच्छा हाँ, ये मैं बात बताना भूल गया कि अली भाई का रेस्टोरेंट है अलीज़ किचन, बिल्कुल ये डाउनटाउन में जहाँ पे हम खाना खाने के लिए। जी जी। तो अभी तक जो मैंने खाए हैं वो वाइग्यू खाए हैं, लेकिन आई थिंक इस तरह का नहीं खाया होगा। तो लेट्स सी। हल्का सा नमक डालेंगे, पिंक सॉल्ट पाकिस्तान का। That's it, sir। तो लेट्स सी। फर्क तो है ना सर, मुंह में रखते कैसा बेल्ट होता है। सो आप कह सकते हैं कि इससे पहले जो मैंने वाइग्यू खाया है ये उससे बहुत डिफरेंट है। आप जैसे हर बाइट लेते हैं ना, तो हर बाइट में एक्चुअली में आपको वो जो इवनली डिस्ट्रीब्यूशन है फैट की उसका मज़ा आता है। और इतना टेंडर, इतना सॉफ्ट, मतलब है, मतलब एक रीज़न है जिसकी वजह से ये इतना एक्सपेंसिव है। लेकिन बाकी हम और भी जगहों पे ट्राई करेंगे, तो अभी मैं बता नहीं सकता कि ये कोबी बीफ से ज़्यादा बेहतर है या नहीं है। वो हमने अगले 1-2 दिनों में इंशाल्लाह वो भी ट्राई करना है। अच्छा जी, यहाँ पे क्योंकि हम पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में आए हैं तो साथ हमारे चपली कबाब भी आ गए हैं। मैंने तो कहा अली भाई को एक दफ़ा इंट्रोड्यूस करवाएं, क्या पता जापानियों को वाइग्यू के चपली कबाब जो है ना ज़्यादा पसंद है। ये मटन के हैं। सो जी, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। बड़े अरसे से मेरी ख्वाहिश थी कि इस तरह ये जो इनकी इतनी बड़ी वाइग्यू की और स्पेशली कोबे बीफ जो दुनिया का मोस्ट एक्सपेंसिव बीफ भी है, इस इंडस्ट्री को जाके एक्सप्लोर करूं, देखूं, वो इन्फॉर्मेशन लूं और आप लोगों के साथ शेयर करूं। और कोशिश की है, और ये सब पॉसिबल हुआ जावेद भाई की वजह से, क्योंकि अदरवाइज़ मेरे लिए पॉसिबल नहीं था कि मैं इस तरह किसी फार्म को जाके रैंडमली अप्रोच करता विदाउट परमिशन और वो सारी चीज़ें। तो बहुत बहुत शुक्रिया जावेद भाई। और उसके अलावा बहुत सारे लोगों के ये भी क्वेश्चन हो गया। अब मैंने A5 क्वालिटी का मीट खाया भी है, अगले आने वाले दिनों में मैं और भी ट्राई करूँगा। तो पर्सनली मैं एक्सपीरियंस के लिए तो ये चीज़ कर लूँगा, लेकिन वैसे मैं इतने पैसे $150-200 जो है वो 100 ग्राम मीट के लिए शायद पे करने को तैयार नहीं होगा। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो खुशी खुशी पे करेंगे और खाएंगे। तो आई थिंक ये हर बंदे की अपनी पर्सनल चॉइस होती है। मेरी कोशिश थी कि मैं आप लोगों के साथ ये सारी चीज़ें शेयर कर सकूं। बाकी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दुआ में याद रखें, और आपसे मुलाकात होगी अगले ब्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।